start? Okay. So this was your first aspect of social psychology, in which we consider our thoughts, how we think socially. Second is social relations, how we relate to other people socially. Okay. For example, you have a certain friend in your life. Okay. You feel attraction or admiration or love towards that person. Then another thing that comes in is maybe prejudice, stereotypes that we hold, and even things like pro-social behavior when we help others around us. So these things come under your social relations. Okay. Then the third aspect is social influence. Okay. In social influence, so how many of us are on social media? A lot of us. I think almost everyone. Okay. So do we follow these creators on Instagram? What are they called? Influencers. Influencers, right? So social influence is something jab kisi aur ke behavior se ya kisi aur ke kisi action se ya kisi aur ke kuch kehne se our behavior gets influenced, our behavior gets changed. For example, if I say that this is 30, this number is 30, and everyone agrees that this number is 30, and I ask one person, I ask you, okay, but you say this is 90, but because everyone else is saying something else, we might get influenced, right? So what is this phenomenon called? Social influence. Social influence, but in this context, this is also called conformity, which means ki hamare aaspaas jo sab ek cheez kar rahe hain, we start acting like that only. So that becomes your conformity. So there are three aspects to social psychology, social relations, how we relate to one another, basically, social thinking. And thirdly, social influence. ठीक है? So after we have gathered some understanding about how what aspect social psychology has, हमें क्या लगता है कि social psychology हमें क्यों पढ़ते हैं? क्यों पढ़नी चाहिए? Try to guess. अपने आसपास की चीज़ों को जानने के लिए और लोगों के सोशल बिहेवियर को जानने के लिए यस ट्राई दिस साइड हाँ जी टू इंटरैक्ट विद अदर हाँ यस हाउ टू इंटरैक्ट विद अदर राइट सो योर सोशल साइकोलॉजी प्लेसेस यू इन द वर्ल्ड अराउंड यू ठीक है और उसके रिस्पेक्ट में हम अपने आप को और जब दूसरों को समझते हैं तो उसके बेसिस पे सोशल साइकोलॉजिस्ट बहुत सारे सोशल साइकोलॉजिस्ट आए एंड दे क्रिएटेड एन नंबर ऑफ थ्योरीज जैसे ओबीडियंस की देर इज़ अ वेरी फेमस एक्सपेरिमेंट बाय मिलग्रम ओके देन जिम्बार्डो का देर इज़ अ वेरी फेमस एक्सपेरिमेंट इन द प्रिजन सो व्हेन यू रीड अबाउट दीज सो दीज एक्सपेरिमेंट्स व्हाट डिड दे डू दे बेसिकली ट्राई टू अंडरस्टैंड आर बिहेवियर इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ अदर्स ओके But then what subject are we studying today? Social psychology. Applied social psychology. Okay, so now we have added one extra word to it, which is applied social psychology. Okay, so applied social psychology, what can we try to do with that? Any ideas? Okay. So pehli baat to let's talk about social psychology as a science. ओके हमने साइकोलॉजी को एज अ साइंस डिफाइन किया देन साइकोलॉजी का एक और ब्रांच निकल के आया दैट इज सोशल साइकोलॉजी ठीक है नाउ सोशल साइकोलॉजी को हम साइंस क्यों कहते हैं एनी क्लूज ह्यूमन बिहेवियर की स्टडी करते हैं एग्जैक्टली साइंटिफिक मेथड यूज होता है ओके सो साइंटिफिक मेथड के दो पार्ट्स होते हैं एक होता है कोर वैल्यूज एंड योर रिसर्च टेक्निक दैट यू फॉलो ठीक है नाउ देर आर फाइव बेसिक कोर वैल्यूज जो हमारे
रिसर्च टेक्निक्स या रिसर्च मेथड या रिसर्च प्रोसीजर इस ये जब हम इन वैल्यूज़ को लेके फॉलो करते हैं. फॉर एग्जांपल योर फर्स्ट इज ऑब्जेक्टिविटी. ऑब्जेक्टिविटी मींस लैक ऑफ बायस. ठीक है. सेकेंड इज स्केप्टिसिज्म. स्केप्टिसिज्म मींस टू बी क्रिटिकल ऑफ योर फाइंडिंग्स. कि हमने जो भी रिसर्च करी है, ठीक है, वी नीड टू बी क्रिटिकल ऑफ इट. हम उसको बिना जजमेंट के इंटरप्रेट करें. ठीक है. देन कम्स एक्यूरेसी. कि जो भी हम स्टडी कर रहे हैं उसको हम टू द पॉइंट, टू द बेस्ट ऑफ आर नॉलेज एंड टू द बेस्ट ऑफ आर रिसोर्सेज हम उसको स्टडी करें. फोर्थ इज ओपन माइंडेडनेस. अगर हम किसी रिसर्च को कंडक्ट कर रहे हैं तो हमारे दिमाग में कुछ तो होगा कि हाँ आगे जाके ऐसा होगा. ठीक है. बट कभी कभी ऐसा हो सकता है कि जो हम कंडक्ट कर रहे हैं उसके विपरीत हमें रिजल्ट्स मिलते हैं. ओके. तो वी शुड बी एक्सेप्टिंग ऑफ वट एवर रिजल्ट वी गेट. सो वी शुड बी ओपन माइंडेड. एंड लास्टली एथिकल. एथिक्स आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट कॉम्पोनेंट, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट वैल्यू दैट वी हैव इन सोशल साइकोलॉजी, इन एनी साइंस, साइंटिफिक रिसर्च फॉर दैट मैटर. कि हम कभी किसी का हार्म नहीं चाहेंगे थ्रू आर रिसर्चेस. ठीक है. सम मॉरल रूल्स एंड वैल्यूज दैट वी विल फॉलो दैट विल मेक अप आर साइंटिफिक रिसर्च टू बी एथिकल. देन वी टॉक अबाउट द प्रोसेस ऑफ रिसर्च. तो ये कोर वैल्यूज हमने ले लिए. ठीक है. इसके बाद हम रिसर्च के प्रोसेस पे चलते हैं. रिसर्च प्रोसेस इट विल स्टार्ट फ्रॉम द फर्स्ट गोल, दैट इज योर डिस्क्रिप्शन. डिस्क्रिप्शन में क्या होता है? वेरी सिंपल वर्ड इट इज. कैन एनीवन एक्सप्लेन? किसी भी चीज को डिस्क्राइब करना, कोई भी फिनोमेना हाँ, डिस्क्राइब करना. उसको डिस्क्राइब करना. ठीक है. देन योर सेकेंड विल बी प्रिडिक्शन. ठीक है. फॉर एग्जांपल मैं सोचती हूँ कि अगर आपकी सिंगल मदर्स हैं दैट मींस यू विल बी मोर अचीवमेंट ओरिएंटेड. ठीक है. सो एक कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप हम एस्टैब्लिश कर रहे हैं. ठीक है. सो हम एक फिनोमिनन से दूसरा फिनोमिनन क्या कर रहे हैं? प्रिडिक्ट कर रहे हैं. सो दैट इज योर प्रिडिक्शन. थर्ड कम्स एक्सप्लेनेशन. अच्छा, तो अगर हमने कुछ प्रिडिक्ट किया तो ए फिनोमिनन से बी फिनोमिनन हो रहा है. ठीक है. तो वो क्यों हो रहा है उसको हम क्या करते हैं? एक्सप्लेन. वंडरफुल. सो एक्सप्लेनेशन, दैट इज योर थर्ड एस्पेक्ट. बट व्हेन वी टॉक अबाउट सोशल साइकोलॉजी, अप्लाइड सोशल साइकोलॉजी में एक और एस्पेक्ट आ जाता है, इंटरवेंशन. तो इंटरवेंशन क्या करता है? देयर इज अ एडिशनल गोल दैट इज कॉल्ड कंट्रोल. ठीक है. कि हम अपने रिसर्च प्रोसेस से हम कुछ सिचुएशन को या अपनी सोसाइटी को एक ऐसे तरीके से ऑल्टर करते हैं जिससे कि एक पॉजिटिव चेंज आए. फॉर एग्जाम्पल देर इज़ अ वेरी फेमस एक्सपेरिमेंट बाय शेरिफ विच इज़ कॉल्ड रॉबर्स केव एक्सपेरिमेंट. हैव यू रेड अबाउट इट? मैम बेड वेटिंग वाले नहीं. ओके, आई टेल यू अबाउट इट. सो रॉबर्स केव एक्सपेरिमेंट में शेरिफ टुक टू ग्रुप्स ऑफ स्कूल बॉयज. ठीक है. एक का नाम उसने रखा रैटलर्स और एक का नाम रखा ईगल्स. ओके. सो व्हाट द रैटलर्स एंड ईगल्स डिड, पहले उनको कंपेटिटिव टास्क दिए. ठीक है. फॉर एग्जांपल ओके, सो कंपेटिटिव टास्क दिए. ठीक है. एंड देन दे वर आस्क्ड कि हाउ दे परसीव द अदर ग्रुप. ठीक है. फॉर एग्जांपल देन दे वर आस्क्ड टू टेल हाउ दे परसीव द अदर ग्रुप. एंड व्हेन दे वर गिवन कंपेटिटिव टास्क, उन ग्रुप्स की बहुत अग्रेसिव रिस्पॉन्सेज थे टूवर्ड्स द अदर ग्रुप, वेरी नेगेटिव एटीट्यूड्स. ठीक है. बट व्हेन दे वर गिवन कोऑपरेटिव टास्क विच आर सुपर ऑर्डिनेट गोल्स, यानी कि जो हमारा अपना पर्सनल गोल है उससे आगे बढ़ के एक गोल जो रैटलर्स और ईगल्स दोनों मिल के अकॉम्प्लिश करेंगे, दैट इज कॉल्ड अ सुपर ऑर्डिनेट गोल. ठीक है. वो जब अकॉम्प्लिश करने की बारी आई तो दोनों ग्रुप्स में क्या हुआ? मोर ऑफ बॉन्डिंग हो गई. ठीक है. जब कोई दो ग्रुप्स मिलके आपस में काम करते हैं देन उनकी बॉन्डिंग इंक्रीज होती है बिकॉज ऑफ सुपर ऑर्डिनेट गोल्स. सो दिस एडिशन ऑफ सुपर ऑर्डिनेट गोल्स इसने क्या किया? पॉजिटिव चेंज क्रिएट किया. ठीक है.
ठीक है. तो जब तक हम कंपटीशन क्रिएट कर रहे थे दोनों ग्रुप्स में, तब तक हमने देखा कि हाँ नेगेटिव एटीट्यूड आ रहा है. बट फिर हमने क्या किया, हमने एक पॉजिटिव चेंज लाने के लिए हमने एक एडिशनल स्टेप ऐड कर दिया उस पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट में. तो उससे क्या हुआ, देर वॉज अ पॉजिटिव चेंज. ठीक है. सो दैट इज़ वॉट योर अप्लाइड साइकोलॉजी ट्राइज टू डू. कि एक थ्योरी आपकी थी जिसके थ्रू यू आर स्टडिंग योर सोशल साइकोलॉजी, ओके, बट उसमें वी एडेड एन एलिमेंट वेर इन द सिचुएशन कैन बी इम्प्रूव्ड. सो दैट इज द पार्ट विच इज कॉल्ड कंट्रोल. देन वी टॉक अबाउट अप्रोचेस टू सोशल साइकोलॉजी. सो देर आर बेसिकली थ्री अप्रोचेस. ठीक है. वन इज योर सोशल कॉग्निशन अप्रोच. बी ए प्रोग्राम, प्लीज कम इन फ्रंट एंड सिट. सोशल कॉग्निशन अप्रोच, एंगेज्ड रिसर्च अप्रोच एंड क्रिटिकल अप्रोच. ठीक है. तीनों अप्रोचेस में हम एक स्टेप फर्दर आगे बढ़ते हैं जो हमारी रिसर्च प्रॉब्लम है और जो हमारी इंटरवेंशन है उसको लेके. तो इन द सोशल कॉग्निशन अप्रोच योर रिसर्चर इज डिस्पैशनेट अबाउट द रिसर्च. व्हाट ही इज डूइंग इज जस्ट ऑब्जर्विंग, मेकिंग हिज नोट्स, लाइक जस्ट पैसिवली एंगेजिंग विद वॉट एवर रिसर्च इन्फॉर्मेशन दे आर गेटिंग. ठीक है. देन यू मूव फॉरवर्ड टू द सेकेंड लेवल ऑफ द अप्रोच दैट वी हैव, दैट इज योर एंगेज रिसर्च अप्रोच. ठीक है. इसमें क्या है कि द पर्सन इज वेरी पैशनेट अबाउट, इज मोर पैशनेट अबाउट वट ही इज स्टडिंग एंड वॉन्ट्स टू एक्टिवली बी अ पार्ट एंड बी अ पार्ट ऑफ द रिसर्च, सो दैट कि उस रिसर्च से हम जो निकालें, वट एवर इंफॉर्मेशन वी टेक आउट फ्रॉम दैट रिसर्च कैन बी यूज फॉर अ पॉजिटिव सोशल चेंज. ओके. एंड देन द थर्ड लेवल बिकम्स योर क्रिटिकल अप्रोच. इन द क्रिटिकल अप्रोच वी आर स्टडिंग वट एवर फिनोमिनन वी आर स्टडिंग, वी आर ऑल्सो यूजिंग इट फॉर सोशल चेंज एंड ऑल्सो ट्राइंग टू एलिविएट ऑपरेशन एंड ऑल द सोसाइटल पेरल्स दैट वी हैव. सो योर थ्री अप्रोचेज, फर्स्ट इज सोशल कॉग्निशन, रिसर्च एंगेज्ड, क्रिटिकल. सो फर्स्ट में आप बस ऑब्जर्व कर रहे हो वट एवर इज हैपनिंग, ठीक है, एंड यू आर नोटिंग डाउन योर रिसर्च आउटकम्स. थर्ड में यू आर एक्टिवली अ पार्ट ऑफ दैट रिसर्च फॉर सोशल चेंज एंड थर्ड में यू एक्टिवली वॉन्ट टू अंडरस्टैंड एंड फाइट अगेंस्ट द सोशल ऑपरेशन एंड सोसाइटल पेरल्स. यस यस प्लीज कम इन. Active agent as part of your research, motivated to create a social change. ठीक है. And third में you want to fight the oppressive society. Okay. Every societal problems and liberation of yourself from external powers. Okay. हाँ जी. Engaged research. Okay. Till what time you have this class? 10 to 11. Okay, so we have half an hour. ठीक है. Okay. सो सोशल इन्फ्लुएंसेस ऑन बिहेवियर. तो सोशल इन्फ्लुएंस थोड़ा सा आई डिस्क्राइब्ड इनिशियली. ठीक है. दैट इन जहाँ पे भी इन्फ्लुएंस वर्ड आ जाता है इसका मतलब है कि फ़र्क पड़ना, किसी चीज़ से फ़र्क पड़ना. ठीक है. मैंने टीवी में एड देखा दैट वट एव लाइक अमिताभ बच्चन इज़ एंडोर्सिंग अ पर्टिकुलर सोप. ओके. सो बिकॉज आई रिलेट टू अमिताभ बच्चन आई गेट इन्फ्लुएंस्ड कि हाँ आई विल ऑल्सो यूज़ दैट सोप. वाई? बिकॉज अमिताभ बच्चन इज़ अ पॉपुलर पर्सनैलिटी
ही इज फेमस, ठीक है. सो वी लुक अप टू समथिंग एंड वी गेट इन्फ्लुएंस्ड बाय दैट. ओके, सो व्हेन वी टॉक अबाउट सोशल इन्फ्लुएंस, हाउ डू वी गेट इन्फ्लुएंस्ड किसी चीज से? अच्छा, क्या क्या फैक्टर्स होते हैं जो हमें सोशली इन्फ्लुएंस कर सकते हैं? अट्रैक्शन, एनीथिंग एल्स? इन्फोग्राफिक्स, एनीथिंग एल्स? रिव्यूज, ओके, वीडियोस, इमेजेस, यस, नीड, वेरी गुड, इमेजेस, एनिमेशन, हाँ जी, वर्थ, हाँ, वर्थ, ओके. सो दो तीन फैक्टर्स होते हैं. एक तो आपका हो गया जो हमारी अपनी पर्सनालिटी होती है, ठीक है, आर इंडिविजुअल डिफरेंसेस, ठीक है. फॉर एग्जांपल, व्हाट्स योर नेम? धीरज. ओके, धीरज इज अ वेरी अग्रेसिव चाइल्ड, डोंट टेक इट पर्सनली, दिस इज अ एग्जांपल, ठीक है. ही इज अ वेरी अग्रेसिव चाइल्ड, ओके, इन द क्लास ही डिसरप्ट्स, ओके, बट जब हम उसको प्रिंसिपल के ऑफिस में ले जाते हैं, वहाँ पे वो शांत हो जाता है. तो यानी कि क्या चेंज हो रहा है? बिहेवियर चेंज हो रहा है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, राइट. सो एक हो गया आपका सिचुएशनल डिफरेंसेस दैट क्रिएट चेंज इन योर बिहेवियर. अब दो टाइप के सिचुएशंस होते हैं, वीक सिचुएशन और स्ट्रॉन्ग सिचुएशन, ठीक है. वीक सिचुएशन इज लाइक, जैसे ही इज अग्रेसिव इन द क्लास, राइट, बिकॉज आसपास का एनवायरनमेंट इतना इन्फ्लुएंशियल नहीं है, ठीक है. बट बिकॉज दैट प्रिंसिपल इज वेरी स्ट्रिक्ट, ओके, दैट क्रिएट्स अ स्ट्रॉन्गर सिचुएशन जहाँ की हिज बिहेवियर गेट्स चेंज टू अ वेरी डोसाइल किड, ठीक है. सो दैट इज योर सिचुएशनल सिचुएशनल इन्फ्लुएंस. इसका देर इज अ वेरी फेमस स्टडी बाय मिलग्रम, स्टैनली मिलग्रम ने 1950s में ही कंडक्टेड एन एक्सपेरिमेंट जहाँ पे कि उसने कुछ पार्टिसिपेंट्स रिक्रूट किए थे, ओके, एंड व्हाट दे हैड टू डू वाज टू डिलीवर शॉक्स टू लाइक वन इज द असेसर, द टीचर एंड वन इज द स्टूडेंट, ओके, एंड द टीचर हैड टू गिव शॉक्स टू द स्टूडेंट, इलेक्ट्रिक शॉक्स, if they got an answer wrong. But the twist was that जो student है उस experiment में वो actually Milgram की study का part थे, ठीक है, and जो teacher थे they were जिनके ऊपर experiment conduct किया जा रहा है, जिनका behavior हम study कर रहे हैं, ठीक है. So उनको तो ये बताया गया कि अगर वो गलत answer दे रहे हैं तो आपको उन्हें shock देना है, ठीक है. But because we are humans, we have empathy, a lot of times we feel ki hum shock na de, okay, because it's a very harsh punishment, but because wo situation itni strict bana di thi that jo teacher tha they were instructed to do this, so they ended up obeying whatever the experimenter was telling them, okay. So it was actually found that a big percentage of the teachers who were recruited in that experiment, they did end up delivering the shocks to the student whenever they got the wrong answer. But wo actually because the student was part of the research program only, jo uska Milgram ka study tha, they were accomplices, to wo actually shocks deliver nahi hue the. But imagine jo teacher ko stress hua hoga us time pe ki haan, I am delivering a shock to someone. सो दिस इज़ वन वेरी फेमस एक्सपेरिमेंट. तो यहाँ पे हमने क्या नोट किया, दैट बिकॉज टीचर जो था इन दैट सिचुएशन, ही वॉज वेरी हाईली इन्फ्लुएंस्ड एंड वेरी ओबीडियंट टू होम, जो एक्सपेरिमेंटर्स थे, राइट. देन अनदर एक्सपेरिमेंट इज जिम्बार्डो का स्टैनफोर्ड प्रिजन एक्सपेरिमेंट. दिस इज समथिंग आई वुड लाइक यू टू रीड ऑन योर ओन, ठीक है, यू कैन नोट इट डाउन. Zimbardo, Zimbardo, Stanford Prison Experiment. It's another classic study on obedience. Experiment.
ओके देन हमने जब वो एग्रेशन वाला एग्जाम्पल लिया तो उसमें दो फैक्टर्स निकल के आए, एक तो सिचुएशन वेदर आई एम इन अ क्लासरूम और आई एम इन द प्रिंसिपल्स रूम, ठीक है, और दूसरा आया धीरज की पर्सनल क्वालिटी विच इज़ अग्रेशन. बट आर बिहेवियर इज यूजुअली अ कॉम्बिनेशन ऑफ द बोथ, राइट? सो व्हाट डू वी डू यूजुअली कि अगर समबडी, यस प्लीज कम इन. Please come and sit in the front. Right. Okay. So when we incorporate social change, okay, जो positive social change इसकी हमने बात की, we do that through an intervention method in applied social psychology. ठीक है? But when we study behavior, how do we study it? There are different levels to it, right? हम किस किस level पे हम किसी का behavior study कर सकते हैं? Any ideas? Individual level? Case studies? Interviews? Okay. By knowing their habits, individual हो गया. IQ. So these are your individual factors. Then the other level is the group level. ठीक है, we can study on the group level. Then further we can also study on a cultural level. ठीक है, so in different levels we can study an individual's behavior. Okay? Next topic I want to cover is the various roles of social psychologists, applied social psychologists. So once you become an applied social psychologist, what kind of role that you can play in the society? Okay. So first is basically a researcher, being a researcher. And what does a researcher do? Yes, dear. What happened? Are you in BA program? Yes, ma'am. Which course, all of you? Okay. You, why did you say no? Okay. So, applied social psychologists can play the... Please settle down. Please settle down as quick as possible and come sit in the front. There are many seats vacant in the front. Okay. So talking about social psychologist as a researcher, right? So हमें अगर कुछ create करना है, we need to bring about some change in our external environment, we need to first study it, we need to first understand why it happens, how it happens. So an applied social psychologist, they first conduct a research, okay? So the first thing, the very first role an applied social psychologist can take on is that of a researcher. ठीक है, देन सेकेंड इज अ प्रोग्राम डिजाइनर. प्रोग्राम डिजाइनर कि कोई भी इंटरवेंशन अगर कुछ हम क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है, विच आई विल कवर लेटर व्हाट एग्जैक्टली एन इंटरवेंशन इज. हम कोई इंटरवेंशन क्रिएट कर रहे हैं तो हम उसे डिजाइन कैसे कर रहे हैं, ओके? सो योर प्रोग्राम डिजाइनर कैन बी एन अप्लाइड सोशल साइकोलॉजिस्ट. Then is evaluation researcher. Ek to researcher is studying your social phenomenon. Your program designer is creating. Your program designer is creating an intervention on the basis of the theories. Then your evaluation researcher, what is that person doing? They are evaluating or assessing or checking
द रिजल्ट्स ऑफ द इंटरवेंशन दैट टुक प्लेस. कि अगर मैंने कुछ इंटरवेंशन किया तो उसका कुछ बेनिफिट हुआ भी कि नहीं. ठीक है, देन इज योर कंसल्टेंट. ठीक है, कंसल्टेंट इज समवन हु यू कैन रीच आउट टू एंड सीक हेल्प ऑन अप्लाइड सोशल मैटर्स. ओके, देन एडवोकेट. वॉट डज एन एडवोकेट फॉर समथिंग डू? रेज देयर वॉइस, क्रिएट अवेयरनेस, वॉट एल्स? ओके, सो एज एन एडवोकेट एंड अप्लाइड सोशल साइकोलॉजिस्ट वॉट दे कैन डू इज टू बेसिकली ब्रिंग इन टू लाइमलाइट एनी सोशल इवेंट दैट दे सी एंड एनी सोशल चेंज दैट दे वॉन्ट टू हैपन. ओके, सो वी नीड एडवोकेट्स, वी नीड पीपल हु कैन स्पीक अप फॉर सर्टन कॉजेज. ओके, सो योर अप्लाइड सोशल साइकोलॉजिस्ट कैन टेक अप द रोल ऑफ एन एडवोकेट. राइट, and similarly when we conduct, we all understand what a research is, theek hai, but what is action research? Action research is when that research is taken onto a social matter. Theek hai, so your applied social psychologist can also take on the role of an action researcher. सो ये तो हमारी बात हो गई अबाउट द थ्योरेटिकल एस्पेक्ट्स ऑफ सोशल साइकोलॉजी. नाउ लेट्स कम टू द सेकेंड पार्ट ऑफ दिस यूनिट विच इज़ योर इंटरवेंशन एंड इवेल्युएशन. ठीक है, प्लीज बी क्वाइट. सो सोशल साइकोलॉजी तो एक थ्योरेटिकल एस्पेक्ट हो गया. व्हाट सेट सोशल साइकोलॉजी एंड अप्लाइड साइकोलॉजी अपार्ट फ्रॉम ईच अदर is the aspect of intervention. Exactly. So intervention hota kya hai? What exactly is an intervention? Any strategy, any procedure, any activity that we conduct to improve a certain circumstance. Theek hai? This can be done on again three levels. First is direct. You can directly give knowledge. You can raise awareness about something. ठीक है. Second is changing the attitudes. And third is behavior change. Behavior change, which is your ultimate goal of an intervention. So starting from a direct intervention. Direct intervention may be like raising awareness. Ki I hold a lecture here about the benefits of recycling. Yes, at the back. Are you listening or not? Doesn't seem like that. Okay. So raising awareness on a particular matter. कि मैं आपको knowledge दूँ, ठीक है? कि recycling के ये benefits हैं, it's good for the environment, ठीक है? तो मैं आपको एक awareness create कर रही हूँ. Second is कि आपका attitude change करें, ठीक है? Okay. पहले आपको लगता था recycling तो बिल्कुल ही useless है, इसका कोई फायदा नहीं है. Okay, that is your attitude, that is your perception towards recycling. But when we change the attitude of a person, hum aapko persuade kare through certain techniques, theek hai, jisse ki you start feeling positive about recycling. And the third is behavior change. Ki pehle you were not into recycling, but now that your behavior is changed, you actively take part in the process of recycling. Theek hai? तो फर्स्ट आपको नॉलेज दिया, सेकेंड आपका एटीट्यूड चेंज किया, एंड थर्ड आपका बिहेवियर चेंज किया. सो दीज आर योर थ्री लेवल्स इन विच एन इंटरवेंशन वर्क्स.
ठीक है. सो जनरली हम लोग पर्सनल इंटरवेंशंस करते हैं या प्रोग्रामेटिक इंटरवेंशंस या फिर ट्रायल इंटरवेंशंस. ओके, सो पर्सनल इंटरवेंशंस आई थिंक वी ऑल डू इन आर डेली लाइव्स. ठीक है, कि मुझे वेट लूज करना है तो आज से मैं एक्सरसाइज करूँगी या जिम जाऊँगी. ठीक है, मेरे को रात को नींद नहीं आती जल्दी, तो आज से मैं सुबह जल्दी उठूँगी. ठीक है, या मेरे एग्जाम्स आ रहे हैं तो आज से मैं डेली 10 घंटे पढ़ाई करूँगी. सो दैट इज़ एन इंटरवेंशन इन योर पर्सनल लाइफ, अ पर्सनल इंटरवेंशन. सेकेंड इज़ अ प्रोग्रामेटिक इंटरवेंशन, जो हमने पिछले टॉपिक में बात की. प्रोग्राम डिज़ाइनर एंड अप्लाइड सोशल साइकोलॉजिस्ट कैन बी अ प्रोग्राम डिज़ाइनर. ठीक है, सो वॉट एग्जैक्टली इज़ अ प्रोग्राम? प्रोग्राम इज नथिंग, इट्स जस्ट एन ऑर्गेनाइज कलेक्शन ऑफ डिफरेंट एक्टिविटीज़ दैट वी कंडक्ट. ठीक है, सो अलग अलग एक्टिविटीज़ हो रहे हैं जिनके थ्रू वी आर अकॉम्प्लिशिंग सम गोल और सम ऑब्जेक्टिव. ठीक है, उसके थर्ड लेवल पे हम जब ट्रायल इंटरवेंशन करते हैं, ओके, विच इज़ द थर्ड टाइप ऑफ एन इंटरवेंशन. योर ट्रायल इंटरवेंशन इज जब हम असेस कर रहे हैं कि हमने जो इंटरवेंशन किया है, वट एवर प्रोग्राम इज हैपनिंग, उसका क्या इफेक्ट था. ठीक है, लाइक आई एवरी डे स्टार्टेड गोइंग टू जिम फॉर 1 month, ओके, एंड एट द एंड आई गो एंड सी हाउ मच आई वे. ठीक है, सो यू आर डूइंग अ ट्रायल टू फाइंड आउट कि तुमने जो इंटरवेंशन किया है उसका क्या इफेक्ट आया. सो दैट इज़ योर ट्रायल इंटरवेंशन. सो 3 इंटरवेंशंस, पर्सनल, प्रोग्रामेटिक एंड ट्रायल. ओके, सेकेंड नेक्स्ट टॉपिक इज योर स्टेप्स इन इंटरवेंशन. द बेसिकली व्हाट इज द प्रोसेस ऑफ इंटरवेंशन. अच्छा, हमने डिसाइड किया हम कुछ इंटरवेंशन करेंगे. ठीक है, बट आउट ऑफ नोवेयर तो वी कैन डू, देर मस्ट बी सम इशू, सम प्रॉब्लम दैट वी वॉन्ट टू एड्रेस. जैसे कि हमारे पहले वाले केस में था दैट आई एम ओवरवेट. ओके, so that is my problem, that is the issue that I want to address. ठीक है, so that basically becomes your problem statement. You are identifying a certain problem जिसको हम address करना चाहते हैं through our intervention. So पहला we do a needs assessment, okay, whether or not that intervention is even warranted or even needed. ठीक है, need assessment, need. ठीक है, एंड ऑन द सेकेंड थिंग वी आइडेंटिफाई हु ऑल आर द स्टेक होल्डर्स. फॉर एग्जाम्पल मेरी ऑर्गेनाइजेशन है, ओके, आई हैव अ कंपनी टू माई नेम. ओके, तो अ लॉट ऑफ पीपल इन माई कंपनी आर रिजाइनिंग. ठीक है, सो आई डू एन इंटरवेंशन लाइक अ वर्कशॉप ऑन अंडरस्टैंडिंग ऑर्गेनाइजेशन कमिटमेंट. ठीक है, सो पहले तो हमने देखा कि हमारी प्रॉब्लम की नीड क्या है. व्हाट इज द नीड हियर? टू इंक्रीज ऑर्गेनाइजेशन कमिटमेंट. क्यों हम क्यों ऑर्गेनाइजेशन कमिटमेंट इंक्रीज करना चाह रहे हैं? क्योंकि पीपल रिजाइन कर रहे हैं. बिकॉज पीपल आर रिजाइनिंग, लॉट ऑफ पीपल आर रिजाइनिंग इन माई ऑर्गेनाइजेशन, सो आई डू एन इंटरवेंशन ऑन ऑर्गेनाइजेशन कमिटमेंट. ठीक है, सो दैट इज योर नीड्स असेसमेंट. Then secondly, stakeholders. Stakeholders are the people that will benefit from. Yes, at the back. Please don't talk amongst yourselves. Please don't. Yes, do you have something to say to me? No, then please be quiet. Okay. So the stakeholders of your intervention. Who are stakeholders? Company के छोटे-छोटे मालिक होते हैं. कुछ हिस्सा उनके पास होते हैं. वो shareholders होते हैं. Talking about stakeholders. Stakeholder is someone जो आप जो भी अपने आसपास intervention conduct कर रहे हो, जिन जिनको
उस इंटरवेंशन से कुछ लेना देना होता है, वट एवर इफेक्ट दैट दे होल्ड. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैं एक मैं इम्प्लॉयज़ के साथ इंटरवेंशन कर रही हूँ ऑन ऑर्गेनाइजेशन कमिटमेंट या सेक्शुअल हरासमेंट. ठीक है, आई एम कंडक्टिंग दिस इंटरवेंशन ऑन माई एम्प्लॉयज़, तो स्टेक होल्डर्स कौन हुए? मैंने अभी बोला एम्प्लॉयज. एग्जैक्टली, सो द फर्स्ट स्टेप इज आइडेंटिफाइंग अ प्रॉब्लम. ठीक है, देन सेकेंड इज कि अच्छा हमारे प्रॉब्लम हमने आइडेंटिफाई कर ली. ठीक है, देन वी कम टू अ सल्यूशन. ठीक है, चलो हमने प्रॉब्लम तो समझ ली, बट सल्यूशन पे आते हैं. सल्यूशन पे आने से पहले हम देखते हैं कि वो प्रॉब्लम हो क्यों रही है, राइट? सो वी ट्राई टू अंडरस्टैंड फैक्टर्स दैट आर बिहाइंड दैट प्रॉब्लम विच इज हैपनिंग. सो देर आर टू टाइप्स ऑफ फैक्टर्स, प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर्स. सेकेंड इज योर परपेचुएटिंग फैक्टर्स. सो प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर, परपेचुएटिंग, इज देयर अ मार्कर? ओके, सो योर प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर इज द फैक्टर जिसने वो प्रॉब्लम क्रिएट की इन द फर्स्ट प्लेस. ठीक है, एंड योर परपेचुएटिंग फैक्टर इज द फैक्टर जिसकी वजह से वो प्रॉब्लम कंटिन्यू करे जा रही है. ठीक है, सो यू ट्राई टू अंडरस्टैंड एवरी थिंग दैट इज गोइंग अराउंड दैट इज लीडिंग टू दैट प्रॉब्लम. ठीक है, सो अब उस प्रॉब्लम को एड्रेस करना है, वी कम टू अ सल्यूशन. दैट इज योर सेकेंड स्टेप, अराइविंग एट अ सल्यूशन फॉर अ सर्टन प्रॉब्लम. सो अराइविंग एट अ सल्यूशन, सो फॉर अराइविंग एट अ सिचुएशन वी क्रिएट, अराइविंग एट अ सल्यूशन वी क्रिएट एन इंटरवेंशन हाइपोथेसिस. सो वॉट डज दैट इंटरवेंशन हाइपोथेसिस डू? इट्स लाइक कि हमारा ये प्रॉब्लम था, उसका ये कॉज है. अब जो कॉज है हम उसको एड्रेस करेंगे तो हमें ये बेनिफिट दिखेगा. ठीक है, सो वी आर क्रिएटिंग अ हाइपोथेसिस कि हमारा इंटरवेंशन काम कैसे करेगा. दिस इज द प्रॉब्लम, this is the reason for the problem and this is the solution for the problem. theek hai, then we do setting the goals and the designing of the intervention. theek hai, ab hame samajh aa gaya ki ye problem hai, ye solution hai. okay, ab hame use practically create karna hai. theek hai, so practically create karne ke liye there are two steps, goals and objectives. theek hai, your goal will be your long term, will be your long term target, and objective will be rather a short term target that you achieve through smaller steps. theek hai, and when you combine all your goals and objectives, all the solutions that you want to address, we come up with the program activities. you can write down program activities. so your program activities are the small parts of the intervention that you are conducting, the different components of the intervention you are conducting in alignment to the goals and objectives. theek hai, and once your goals and objectives are defined, there are two approaches. ek to we can create a program logic model. theek hai, प्लीज नोट इट डाउन, प्रोग्राम लॉजिक मॉडल. योर प्रोग्राम लॉजिक मॉडल, इट वर्क्स ऑन द इंटरवेंशन हाइपोथेसिस वी टॉक्ड अबाउट. कि हमने एक पर्टिकुलर इंटरवेंशन क्रिएट किया, दिस इज द प्रॉब्लम, दिस इज द कॉजेस, दिस इज द सॉल्यूशन. ठीक है, एंड दिस इज हाउ इट्स गोइंग टू वर्क. So you create the logic behind your intervention, why you are doing it, how you are doing it, and make a blueprint of how your intervention will go. That becomes your program logic model. So you are not only just mentioning ki ha ha hum aise intervention kar rahe hain ki sleep deprivation ho raha hai,
तो हम माइंडफुलनेस में इंटरवेंशन कर रहे हैं. नो, बट वी आर ऑल्सो एक्सप्लेनिंग द लॉजिक बिहाइंड इट, वाई वी आर डूइंग दैट सर्टन थिंग. देन सेकेंड, अनदर वे वी कैन क्रिएट एन इंटरवेंशन डिजाइन इज अ थ्योरी ऑफ चेंज मॉडल. थ्योरी ऑफ चेंज मॉडल, इसके तीन पार्ट्स होंगे. दिस थ्योरी ऑफ चेंज मॉडल हैज थ्री पार्ट्स. फर्स्ट, व्हाट चेंज यू वांट टू सी एंड व्हाट इज द पाथ टू दैट चेंज. पाथ टू चेंज, द डिजायर्ड चेंज बेसिकली. सेकेंड इज द अजम्पशंस दैट यू मेक व्हेन यू फॉलो दैट पाथ. अजम्पशंस. And third are the preconditions that will lead to that change. Okay? So now we come to the fourth step of the intervention. First step was identifying the problem. Second step was arriving at solution. Third step was designing the intervention. In the fourth step, अब हमारा intervention सब ready है, हमें पता है, सब तैयार है. अब हम क्या करेंगे? अप्लाई करेंगे. एग्जैक्टली, वी इम्प्लीमेंट द इंटरवेंशन. दिस इज योर फोर्थ स्टेप, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ इंटरवेंशन. सो ऑल आर टूल्स, रिसोर्सेज, बजट, टेक्निक्स, स्टेक होल्डर्स, एवरीथिंग इज कंप्लीटेड. Now we go to the field and conduct that research, conduct that intervention. ठीक है? Then the fifth step is, which we'll study further in the next class, is evaluation. So evaluation का जो process है, it is actually the most important process in your entire intervention. इसको हम इंटरवेंशन का पार्ट भी पढ़ते हैं एंड सेपरेटली भी पढ़ते हैं. इवैल्यूएशन इज वेरी एसेंशियल. एक तो होता है कि हमने कोई इंटरवेंशन कंडक्ट किया, फिर हम देख रहे हैं कि क्या रिजल्ट्स है. ठीक है, तो आप इवैल्यूएट कर रहे हो जो भी आपके रिजल्ट्स हैं, जो भी आपके आउटकम्स हैं. ठीक है, आप उनको समझ रहे हो, एक्सप्लेन कर रहे हो. सेकेंड इज आइडेंटिफाइंग व्हाट इज द वैल्यू जजमेंट ऑफ व्हाट एवर चेंज यू आर ऑब्जर्विंग. ठीक है, सो आपके दो जजमेंट्स हो गए. एक तो आपका एम्पायरिकल जजमेंट हो गया, ठीक है, जिसमें यू आर ऑब्जेक्टिवली सीइंग द रिजल्ट ऑफ अ सर्टन इंटरवेंशन. देन सेकेंड विल बी योर वैल्यू जजमेंट, व्हाट इज एग्जैक्टली द वर्थ ऑफ दैट इंटरवेंशन. Has everyone filled the attendance? Okay. Where is the paper? Please fill this. So when you are basically doing the evaluation part of your research, of your intervention program, okay, what are the benefits that you can get from evaluating your research program? You may find out what are the benefits of your intervention. You may find out what are the shortcomings of your intervention, which provide a basis for further interventions to come. Yes, theek hai. So we'll stop here at, we have given a basic introduction to what evaluation is. So we'll stop here. I have given you one thing to read, right? Evaluation. Zimbardo prison experiment, that is. Then one is a very popular, it's actually, is a very nice community intervention that I would like you to study. CLASS, which is a mental health based community intervention. Okay.
सो इट्स कॉल्ड आत्मीयता, ए टी एम आई ए टी एम आई वाई ए टी ए. ओके, इट इज अ कम्युनिटी मेंटल हेल्थ इंटरवेंशन. यू कैन सर्च ऑनलाइन, यू कैन फाइंड वीडियोज ऑन इट. सो इट्स अ रूरल कम्युनिटी इंटरवेंशन जिसमें कि द कॉमन पीपल हैव बीन ट्रेन टू गिव साइको सोशल सपोर्ट टू पीपल हु आर सफरिंग फ्रॉम मेंटल हेल्थ. सो यू कैन फाइंड आउट फ्रॉम द स्टेप्स दैट वी हैव स्टडीड ऑफ इंटरवेंशन. यू कैन कोरिलेट दोज टू दैट दिस एग्जाम्पल दैट आई हैव मेंशन्ड. ओके, थैंक यू. यस, तीन एक्सपर्ट है सोशल साइकोलॉजी के. पहला सोशल, देन सोशलाइजेशन, देन सोशल थिंकिंग. हाँ हाँ. देन साइंटिफिक स्टडी ए एस पी के लिए ये रिसर्च टेक्निक है. बच्चे आस्क गूगल मैम रेफरेंस. श्नाइडर, श्नाइडर एंड गटमैन. आप लोग का कोई ग्रुप होगा उस पर डाल दीजिएगा, मैं नाम बता देती हूँ आपको. ग्रूमन, जी आर यू एम ए एन. हाँ, फोटो खींच लो, बेटर है. यू कैन शेयर विद योर क्लासमेट्स. ठीक है, आप ले लो फोटो. आ गया, ठीक है. थैंक यू मैम. यू वेलकम. थैंक यू, थैंक यू. मैम कौन सी मैम से बात कर रही हैं? नुपुर मैम, इंटरनल असेसमेंट का नुपुर मैम बताएंगे. मैम अटेंडेंस लिस्ट. मैम एएसपी को साइंटिफिक स्टडी सिद्ध करते हैं, रिसर्च टेक्निक और कोर वैल्यू. हाँ हाँ. देन गोल्स हैं. सॉरी, जिसके पास है आप उनसे लिखवा दीजिए ना. मैम किन तीन अप्रोचेज हैं? सोशल कॉग्निशन, रिसर्च एंड क्रिटिकल. हाँ जी, आपको सब उसमें मिल जाएगा. अच्छा, बुक जो रेफरेंस है. ठीक है, साइकोलॉजिस्ट की काम है एएसपी. साइकोलॉजिस्ट, रिसर्चर, प्रोग्राम डिजाइनर क्या एएसपी के मेथड्स हैं? एएसपी के रोल्स हैं अप्लाइड सोशल साइकोलॉजिस्ट.